आपके मोबाइल स्पीकर की जो साउंड है वो कम हो गई है, या फिर आपका कोई स्पीकर में झरझर जैसे कोई भी साउंड्स है वो अच्छे तरीके से नहीं आ पा रही है, तो इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन क्या है कि आपने जो आपका मोबाइल स्पीकर है उसे अभी आपने मोबाइल को सबसे पहले रिस्टार्ट करना है। उसके बाद अगर आपके मोबाइल में वाटर या फिर कोई भी एरर दिखा रहा है तो इसका मतलब आपके मोबाइल के अंदर वाटर गया है। उसके बाद आप उसको थोड़ा क्लीन करवा सकते हैं। आपका जो मोबाइल का फ्रंट स्पीकर है उसके ऊपर से आवाज़ नहीं आ रही है तो उसके ऊपर से आप जो चार्जिंग केस है वो हटा के, और मोबाइल गार्ड इशू है तो मोबाइल गार्ड को भी आप ऊपर से हटा सकते हैं। कुछ ऐसी प्रॉब्लम का सोल्यूशन पाने के लिए आप और मेंशर को फॉलो कर सकते हैं। आप कमेंट भी कर सकते हैं अगर आपका मोबाइल में कोई अदर इशू है तो मैं उसके ऊपर जल्दी वीडियो क्रिएट करूँगा।